भाईजान, मून रेस्टोरेंट ने अपने रेस्टोरेंट के ऊपर एक ऐसी चीज रख ली है जो आज से पहले पाकिस्तान में किसी और रेस्टोरेंट वाले ने नहीं रखी। तो हम यहां से अपना सफर स्टार्ट कर रहे हैं मून रेस्टोरेंट की तरफ, और आप सबको दिखाएंगे कि मून रेस्टोरेंट ने वो कौन सी अनमोल चीज है जो इससे पहले किसी और रेस्टोरेंट वाले ने नहीं रखी और इन लोगों ने रख लिया है। आए हमारे साथ, आप सफर करें। आए आए आए। इश्तियाक आपको भी बहुत है, मुझे भी बहुत है कि आखिर वो कौन सी चीज है, लेकिन मून पर जाते जाते रस्ते में हमें पाकिस्तान की सबसे बड़ी डोमेस्टिक टूरिज्म कंपनी की माशाल्लाह गाड़ी नजर आई है। तो इससे ज्यादा मैं आपको इंतजार नहीं करवाऊंगा, हम इस गाड़ी को क्रॉस करते हैं और जल्दी जल्दी पहुंचते हैं मून रेस्टोरेंट के ऊपर। चले भाईजान, चलें चलें चलें। तो भाईजान फाइनली मून रेस्टोरेंट के ऊपर पहुंच गए हैं। जो लोग सियाहत से ताल्लुक रखते हैं उन्होंने मून रेस्टोरेंट तो देखा होगा। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम भाईजान, ये मून रेस्टोरेंट के ओनर हैं। कौन सी वो चीज है, धीरे धीरे रोड़ा पै गया हुआ कि मून रेस्टोरेंट ने वो रख लिया है और वो और पाकिस्तान के किसी रेस्टोरेंट पे नहीं है। बीरे वो तो फैसलाबादी बीरा है हमारा। कौन? बीरा बीरा कहते हैं, आप पता नहीं आप वो जो जुनैर का टिकटॉक बनाता है? वही शायद वही है। अच्छा अच्छा अच्छा, इधर आए भाईजान, इधर आए। अस्सलाम वालेकुम, माशाल्लाह। ये वो सलाजीत है जिसने पूरी दुनिया में पाकिस्तान का नाम रोशन किया सिर्फ खालस होने की वजह से। और अभी ये आपको मून रेस्टोरेंट पे जैसे बाकी चीजें सारी खालस मिलती हैं, इसी तरह आपको आफ्ताबी सलाजीत भी जो कि बीरे की तैयार करता है वो खालस मिलेगी इंशाल्लाह। आपने फूड की क्वालिटी पे कंप्रोमाइज नहीं करना, हम इंशाल्लाह इसके ऊपर कंप्रोमाइज नहीं करेंगे। कभी नहीं, इंशाल्लाह हमारा कोई कंप्रोमाइज नहीं है। अल्लाह पाक अच्छा काम करने की तौफीक जज़ा अता फरमाए। इंशाल्लाह इस प्रोडक्ट की वजह से आपके इस होटल का म्यार बढ़ेगा इंशाल्लाह। ओके जी, अल्लाह हाफिज।